तो मेरे दोस्तों, तो देख सकते हैं आप लोग, ये देखिए मैं आज एक माइक लेके आया हूँ और इसको देखते हैं ओपन करके कि मतलब ये कैसा है। मतलब डबल का है, सिंगल नहीं है, डबल है। देखता हूँ इसमें क्या क्या दिया है। ये देखिए, ये डबल दिया है। ये सस्ता मिल गया। मैं गया था बतहा मार्केट घूमने, तो देखा तो सस्ते में मिल गया तो मैं लेके आया। ये देखिए, दो है। हाँ, मैं दिखाता हूँ। ये देखिए, ये देखिए, ये दो पीस है, दो पीस है। और इसका ये है, ये वो रिसीव लगाने वाला, ठीक है। और इसके साथ में क्या क्या है देखता हूँ। ये देखिए, ये चार्जर भी दिया है, चार्ज करने वाला। ये है चार्जर। तो चलिए चेक करते हैं।